तो मेरे पास आई हुई है क्रक्स, इसका आवाज़ सुन सकते हैं। इसका टेंशनर ख़राब हो गया है, ठीक है। खोल लेता हूँ फिर मैं दिखाता हूँ आपको। मैं दिखाऊँ, टेंशनर खोल लिया है मैंने। कभी भी इसके अंदर उंगली बिल्कुल भी मत डालना, देख सकते हैं। हमारी गाड़ी हो चुकी है शांत। तो ये रहा टेंशनर, देखते हैं ऐसा क्या कर सकते हैं। तो मैंने इसका टेंशनर खोल लिया है। इसकी स्प्रिंग टूटी हुई है और ये इस जगह पे ये लॉक होता है, जैसे हमारे पिस्टन पे लॉक होता है ना, वैसा ही लॉक है। इसे निकालने के बाद ये सारा चीज़ बाहर आ जाता है। मैं रिपेयर करता हूँ फिर दिखाता हूँ आगे। तो मैंने स्प्रिंग को कुछ ऐसा मोड़ लिया ताकि इसमें फंस जाए ऐसे, ठीक है। इसके बाद का मैं दिखाता हूँ आपको। तो ये टेंशनर मैं रिपेयर कर चुका हूँ, ठीक है। देख सकते हैं ये दब भी नहीं रहा, ये सही हो गया। तो करते हैं फिट और मैं सुनाता हूँ फिर गाड़ी की आवाज़। ये रही हमारी क्रक्स। तो हमारा टेंशनर लग चुका है, करते हैं रिलीज़। हमारा टेंशनर हो गया रिलीज़। मैं गाड़ी करता हूँ चालू और सुनते हैं आवाज़। तो गाड़ी हो गई कंप्लीट। थैंक यू फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़।